मशीन दे के या कोई ऐसी उनकी ज़रूरत है। कुछ लोग ऐसे होते हैं स्टेज पे बोलते हैं और करते नहीं हैं, तो हम ये है कि हम बोलते नहीं करते हैं। ये चीज़ हम उन लोगों की सपोर्ट करना है तो रेल में करो, जैसे हमने सिलाई मशीन दी, ऐसे ही हम उन लोगों को भी चाहते हैं कि आगे आएँ और आगे इन लोगों की हेल्प करें। सरकार से क्या चाहते हैं? दिव्यांग सरकार से तो कौन सा ऐसा अधिकार है जो कभी इंडिया गेट पर प्रदर्शन हो जाता है, कभी राजघाट पे प्रदर्शन हो जाता है और सबसे ज्यादा प्रदर्शन दिव्यांग सेना ही करती है। हाँ, ये बताते हैं, सरकार से एक ही डिमांड होती है कि रोजगार, क्योंकि आज के टाइम में रोजगार ही नहीं है। आपको पता है रोजगार है नहीं, क्योंकि मेन चीज़ होता है रोजगार है तो वो किसी पे डिपेंड नहीं है। आज मान लो आज मेरी हेल्प कर दोगे 100-200 रुपये से, कल कौन करेगा? वो अपने आप पे डिपेंड बनना चाह रहा है, क्योंकि हर चीज़ एक हाथ का हुनर है, उसको एक रोज़गार देके उसका आगे बढ़ाया जाए।